What's up guys? Welcome back to the channel. This is day 3 of our one shot series. आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर फर्स्ट ऑफ बिजनेस स्टडीज़ दैट इज़ नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट। बहुत ही शानदार एग्जाम्पल्स के साथ इसको समझेंगे और जल्दी से वीडियो को और चैप्टर को दोनों को समाप्त कर देंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए सबसे पहले चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ। देखो बेटा, आज हमें पढ़ना है नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट। तो मैम ये मैनेजमेंट होता क्या है? सबसे पहले हम चैप्टर के नाम से इसको समझ लेते हैं। नेचर का मतलब होता है बेटा किसी भी चीज़ की कैरेक्टरिस्टिक्स एंड सिग्निफिकेंस का मतलब होता है किसी भी चीज़ का इम्पोर्टेंस। अब हमें ये नेचर एंड सिग्निफिकेंस जिस चीज़ के पढ़ने हैं उस चीज़ का नाम है बेटा मैनेजमेंट। तो हमें समझना होगा कि मैनेजमेंट क्या होता है। मैनेजमेंट को समझने के लिए हम यहाँ पे एक छोटी सी हेडिंग का यूज़ करेंगे। देखो बेटा, अगर मैं तुम्हें बेसिकली सिंपल सी भाषा में अपने शब्दों में समझाऊं तो मैनेजमेंट बेसिकली क्या है, जो हमारे घर की शादियों में हमारे घर के फूफा जी करते हैं। मैम क्या मतलब है बेटा? मैनेजमेंट एक वो प्रोसेस है जो सभी लोगों के एफर्ट्स को क्या करती है, कोऑर्डिनेट करती है, ऑर्गेनाइज करती है। क्यों करती है मैम? जिससे कि जो ओवरऑल ऑब्जेक्टिव है बेटा वो अचीव हो जाए। मैम क्या मतलब है? जैसे घर में शादी होती है तो हमारे फूफा जी क्या करते हैं, इसको देखना, उसको देखना, इसको ओवरसी करना, ये काम करना, वो काम करना, खुद कुछ नहीं कर रहे होते, बस लोगों को क्या कर रहे होते हैं, कहीं ना कहीं गाइड कर रहे होते हैं, कंट्रोल कर रहे होते हैं। यही होता है ना उनका काम। तो यही क्या है, मैनेजमेंट है। अगर एनसीईआरटी बाबा की भाषा में हम देखें तो एनसीईआरटी ने हमें डेफिनेशन दी हुई है बेटा, मैनेजमेंट इज़ अ प्रोसेस ऑफ प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग। मतलब क्या है कि मैनेजमेंट एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पर हम बैठ के पहले प्लान करेंगे, उसके बाद उस प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए चीज़ों को, रिसोर्सेज को ऑर्गेनाइज करेंगे, फिर लोगों को वहाँ पे लगाएंगे, फिर हम उन लोगों को डायरेक्ट करेंगे एंड जब काम स्टार्ट हो जाएगा तो हम उस काम को ओवरसी करेंगे, देखेंगे कि क्या जैसा काम चल रहा था वैसे ही चल रहा है। तो मैनेजमेंट बेसिकली क्या है, किसी भी चीज़ को ठीक तरीके से पूरा करना। एक और डेफिनेशन की हेल्प से समझाती हूँ। देखो, मैनेजमेंट इज द आर्ट ऑफ गेटिंग थिंग्स डन थ्रू अदर्स। मैनेजमेंट क्या है बेटा? एक आर्ट है, प्रोसेस भी है मैनेजमेंट, लेकिन मैनेजमेंट क्या है, एक आर्ट है जिससे कि हम दूसरों से काम करवाते हैं बहुत ही स्मार्टली। मैनेजर का काम क्या होता है? मैनेजर का किसी ऑर्गेनाइजेशन में का सारा काम खुद कर रहा होता है? नहीं भाई, वो स्मार्टली अपने एम्प्लॉय से क्या करवा रहा होता है, काम करवा रहा होता है। तो उसे ही क्या बोलते हैं, मैनेजमेंट। अब दो शब्द यहाँ पे देखने को मिलेंगे, इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इनका क्या मतलब है बेटा? इफेक्टिवली का मतलब होता है कि सही समय पर काम को पूरा कर देना, एंड एफिशिएंटली का मतलब होता है कि कम से कम कॉस्ट में काम को पूरा कर देना। देखो, काम पूरा होना इज़ अ डिफरेंट थिंग, लेकिन काम टाइम पे पूरा होना इज़ अ डिफरेंट थिंग। अब अज्यूम करो मैं ये वन शॉट सीरीज़ तुम्हारे एग्जाम्स के बाद लेकर आती, तो क्या ही मतलब था इस वन शॉट सीरीज़ का भाई? कोई मतलब था क्या? नहीं ना। तो काम पूरा करना इज़ अ डिफरेंट थिंग एंड काम ठीक टाइम पे पूरा करना इज़ अ डिफरेंट थिंग। तो मैनेजमेंट क्या है बेटा? वो आर्ट है जिससे कि हम दूसरे लोगों से काम करवाते हैं इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। काम सही समय पर पूरा हो जाए और कम से कम कॉस्ट में पूरा हो जाए, खर्चा भी ज़्यादा न लगे, टू अचीव द डिजायर्ड गोल्स। हमारे जो गोल है उसको क्या करने के लिए, अचीव करने के लिए हम क्या करते हैं, ये काम करते हैं। आया समझ मैनेजमेंट का मतलब क्या है? तो मैनेजमेंट बेसिकली है क्या, दूसरों से काम करवाना बेटा इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली, सभी लोगों के एफर्ट्स को ऑर्गेनाइज करना, कोऑर्डिनेट करना टू अचीव आवर डिजायर्ड गोल, जिससे कि हमारा जो गोल है उसे हम क्या कर पाएँ, अचीव कर पाएँ। क्लियर है मैनेजमेंट क्या है? इसके बाद नेक्स्ट हमें पढ़ना है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट। अब मैम मैनेजमेंट तो हम समझ गए, लेकिन ये बताइए कि इस मैनेजमेंट की नेचर क्या है, इसके फीचर्स क्या है, किन चीज़ों के पीछे आखिर ये मैनेजमेंट भाग रहा है। देखो वन बाय वन समझाती हूँ। सबसे पहला लिखा हुआ है बेटा, मैनेजमेंट इज अ गोल ओरिएंटेड प्रोसेस। मैम क्या मतलब है बेटा? मैनेजमेंट हमेशा किसी न किसी गोल के लिए परफॉर्म किया जाता है ना। अब जो फूफा जी हैं, अगर घर में शादी ही नहीं होगी तो वो फिर क्या लोगों को ओवरसी करेंगे, क्या किसी को गाइड करेंगे, कंट्रोल करेंगे? भाई कोई गोल ही नहीं है तो वो किस चीज़ को मैनेज करेंगे? तो मैनेजमेंट क्या है, एक गोल ओरिएंटेड प्रोसेस है। हमेशा कोई ना कोई गोल को अचीव करने के लिए हम चीज़ों को मैनेज करते हैं, मैनेजमेंट परफॉर्म करते हैं। आया समझ? देखो क्या लिखा हुआ है, मैनेजमेंट ऑलवेज एम्स टू अचीव ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स इफेक्टिवली। नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है, परवेसिव। परवेसिव का क्या मतलब होता है बेटा? यूनिवर्सल।
मैनेजमेंट हर जगह चाहिए होता है। हमारे घर को मैनेजमेंट चाहिए, स्कूल को चाहिए, कॉलेज को चाहिए, हॉस्पिटल को चाहिए, चर्च को चाहिए, हर जगह मैनेजमेंट। भाई एक मंदिर भी है ना, उसको भी मैनेजमेंट चाहिए। ठीक है, घर में हमारी चीज़ों को हर तरीके से मैनेज करके रखा जाता है तो यहाँ भी मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है ना। पता चला तुम लोग किचन में कपड़े धो और बाथरूम में खाना बनाओ तो सॉरी, ये कोई मैनेजमेंट है क्या? नहीं है। तो घर में भी तो मैनेजमेंट फॉलो हो रहा होता है ना। मैनेजमेंट परवेसिव है बेटा, यूनिवर्सल है, सबको चाहिए। छोटा ऑर्गेनाइजेशन, बड़ा ऑर्गेनाइजेशन, प्रॉफिट, नॉन प्रॉफिट, हर तरीके की चीज़ों को क्या चाहिए? मैनेजमेंट चाहिए। तो वही लिखा हुआ है, मैनेजमेंट इज अ परवेसिव। थर्ड क्या लिखा हुआ है बेटा? मैनेजमेंट इज मल्टी डायमेंशनल प्रोसेस। मैम क्या मतलब है बेटा? मैनेजमेंट मल्टी डायमेंशनल है, एक ही चीज़ पर काम नहीं करता। मैनेजमेंट में हम लोगों को भी ऑपरेट करते हैं, लोगों को भी मेंटेन करते हैं। मैनेजमेंट में हम किस किस से डील करते हैं? वर्क से, पीपल से एंड ऑपरेशन से। इसलिए मैनेजमेंट को क्या बोला गया है? मैनेजमेंट इज अ मल्टी डायमेंशनल प्रोसेस। सबसे पहले हम काम देखेंगे कि हमारे पास पूरा काम क्या है, उस काम को करने के लिए हमारे पास कितने लोग हैं, तो उसे बोलेंगे मैनेजमेंट ऑफ पीपल। एंड लास्ट में जब उस काम को लोग कर रहे होंगे तब उसको क्या बोलेंगे? मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशंस। हम उस काम को देखेंगे कि क्या जैसा हो रहा था वैसे ही हो रहा है। तो मैनेजमेंट क्या है? एक मल्टी डायमेंशनल प्रोसेस है, इन्वॉल्व्स मैनेजिंग वर्क, पीपल एंड ऑपरेशंस साइमल्टेनियसली। हमें तीनों को साथ में ध्यान में रख के क्या करना पड़ता है बेटा? काम को मैनेज करना पड़ता है। क्लियर है? नेक्स्ट लिखा हुआ है, मैनेजमेंट इज अ कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस। हाँ भाई, मैनेजमेंट बिल्कुल कॉन्टिन्यूअस है, कभी नहीं रुकता। आज मैं वन शॉट सीरीज चला रही हूँ, कल हम कुछ और नया लेकर आएंगे, परसों कुछ और चलेगा। आज हम 12th के लिए पढ़ाई कर रहे हैं, आगे हम CVT के लिए करेंगे। CVT करने के बाद फिर हम अच्छे अच्छे कॉलेजेस में जाएंगे, फिर हम जॉब के पीछे भागेंगे। तो मैनेजमेंट कभी रुकता है क्या? कभी नहीं रुकता। मैनेजमेंट तो कंटिन्यूअस प्रोसेस है, हमेशा चलती रहेगी। ठीक है, देखो क्या लिखा हुआ है, इट इज़ एन ऑन गोइंग एक्टिविटी नॉट वन टाइम। ऐसा नहीं होता कि एक बार मैनेज करके छोड़ दो, नहीं भाई। ठीक है, उसके बाद क्या है? मैनेजमेंट इज अ ग्रुप एक्टिविटी। मैम क्या मतलब है बेटा? मैनेजमेंट कोई भी एक इंसान कभी परफॉर्म नहीं कर सकता। मैनेजर जो होता है वो ओवरसी करता है, लेकिन काम तो भाई एम्प्लॉय कर रहे होते हैं ना, काम तो वर्कर कर रहे होते हैं। तो अगर वर्कर्स काम नहीं करेंगे, एम्प्लॉयज़ काम नहीं करेंगे, तो फिर मैनेजर किसको ही बैठ के देखेगा? तो मैनेजमेंट क्या है? एक ग्रुप एक्टिविटी है। सब लोगों के एफर्ट्स जब तक कोऑर्डिनेट नहीं होंगे, जब तक ऑर्गेनाइज नहीं होंगे, तब तक मैनेजमेंट पॉसिबल नहीं है। उसके बाद लास्ट लिखा हुआ है, मैनेजमेंट इज एन इंटेंजिबल फोर्स। इंटेंजिबल फोर्स का क्या मतलब है बेटा? कि मैनेजमेंट को देखा नहीं जा सकता, मैनेजमेंट को छुआ नहीं जा सकता, उसको बस फील किया जा सकता है। मैम क्या मतलब है बेटा? बहुत सारी जगह हम सुनते हैं, कहीं पार्टी में जाए, वहाँ पे सब कुछ एकदम ठीक था, तो क्या बोलते हैं? हाँ, वहाँ का मैनेजमेंट बड़ा सही था। किसी की शादी में जाए, वहाँ का खाना सही है, डेकोरेशन सही है, फंक्शन सही है, सब कुछ एकदम ठीक ठाक चल रहा है, बढ़िया मस्त। तो हम क्या बोलेंगे? हाँ भाई, मैनेजमेंट बड़ा सही है यार, इन्होंने मैनेज बड़ा अच्छा किया है। तो मैनेजमेंट क्या देखा जा सकता है? नहीं, मैनेजमेंट को बस फील किया जा सकता है। आया समझ? देखो क्या लिखा हुआ है, इट्स प्रेजेंस इज फेल्ट इन द फॉर्म ऑफ एफिशिएंसी, डिसिप्लिन एंड मोटिवेशन। क्लियर है? इसके बाद हमें पढ़ना है ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मैनेजमेंट। अब मैम हम मैनेजमेंट भी समझ गए, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स भी समझ गए। अब ये बताइए ज़रूरत क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है इस मैनेजमेंट का, क्यों परफॉर्म करना है मैनेजमेंट किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को? तो बेटा यहाँ पे 3 ऑब्जेक्टिव हमें देखने को मिलेंगे। सबसे पहला ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, द सेकंड वन इज सोशल ऑब्जेक्टिव एंड द थर्ड वन इज पर्सनल ऑब्जेक्टिव। देखो वन बाय वन समझते हैं। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव का क्या मतलब होता है बेटा? कि ऑर्गेनाइजेशन के टुवर्ड्स क्या ऑब्जेक्टिव है मैनेजमेंट के, मैनेजमेंट क्यों परफॉर्म किया जाता है। सबसे पहले हमें पढ़ना है सर्वाइवल। बेटा जब मार्केट में कोई भी नई कंपनी आती है, जब वो मार्केट में सबसे पहले आई हुई होती है, तो उसका एम क्या होता है कि मैं किसी भी तरीके से मार्केट में क्या कर जाऊँ? सर्वाइव कर जाऊँ। भाई मेरे एक्सपेंसेस बस कवर हो जाए, किसी भी तरीके से मेरा जो कॉम्पिटिटर है वो मुझे बहुत गिराने की कोशिश करेगा, बट पहले सबसे पहले मैं क्या कर जाऊँ कि मार्केट में सर्वाइव कर जाऊँ, गिरूँ नहीं एटलीस्ट। ठीक है, तो सबसे पहला एम क्या होगा उसका? मार्केट में सर्वाइव करना। दूसरा, जब वो सर्वाइव कर लेगा, उसे लगेगा कि हाँ सब कुछ ठीक चल रहा है, तो जिंदगी भर तो सर्वाइवल पे नहीं टिक सकता, तब फिर उसका दूसरा एम क्या होगा कि हाँ अब मुझे थोड़े से क्या होने लगे, प्रॉफिट मेकिंग होने लगे, मुझे भी थोड़ा सा प्रॉफिट मिलने लगे। तो पहला सर्वाइवल, मार्केट में किसी भी तरह से टिका रहूँ, बस गिरूँ नहीं। दूसरा, जब सर्वाइव कर जाऊँ तो फिर अब प्रॉफिट आना स्टार्ट हो जाए, और जब प्रॉफिट आना भी स्टार्ट हो गए तब फिर कोई भी इंसान क्या सोचता है कि हाँ भाई अब मेरी ग्रोथ भी तो होनी चाहिए ना, क्योंकि इंसान की वॉन्ट्स तो अनलिमिटेड है, हमने पढ़ा है, उसकी वॉन्ट्स तो कभी खत्म ही
ही नहीं होती, तो अब इंसान क्या सोचेगा? अब जो कंपनी है, जो ऑर्गेनाइजेशन है, वो क्या चाहता है कि मेरी ग्रोथ हो। मैं एक डिस्ट्रिक्ट में हूँ तो मेरी ब्रांचेस 2 डिस्ट्रिक्ट में हो, नेशनल ब्रांचेस हो, इंटरनेशनल ब्रांचेस हो, बहुत सारी ब्रांचेस हो, बहुत सारा काम हो, तो क्या हो, मेरा नाम हो, ठीक है, गुडविल हो मेरी, तो मेरी ग्रोथ होनी चाहिए। तो पहला सर्वाइवल, दूसरा प्रॉफिट एंड तीसरा ग्रोथ। ये 3 किसके अंदर आते हैं? ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव के, मतलब मैनेजमेंट का ऑर्गेनाइजेशन के टुवर्ड्स क्या ऑब्जेक्टिव होता है, आया समझ। उसके बाद सेकंड हम क्या पढ़ रहे थे? सोशल ऑब्जेक्टिव्स, मतलब सोसाइटी के लिए मैनेजमेंट के क्या ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, सोसाइटी के लिए क्या करना चाहिए मैनेजमेंट को। तो बेटा सोसाइटी के लिए फेयर वेजेस पे करो, ठीक है, क्वालिटी गुड्स एट फेयर प्राइस, फेयर प्राइसेस पे अच्छा सामान दो, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन, पोल्यूशन मत फैलाओ। ऐसा नहीं कि तुम 10 रुपए की चीज़ 100 रुपए में दे रहे हो सोसाइटी में, तुम्हारी फैक्ट्री, तुम्हारी ऑर्गेनाइजेशन की वजह से पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो इन सारी चीज़ों को क्या करना? कंट्रोल करना, सोसाइटी का ध्यान रखना, किस में आ जाएगा? सोशल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मैनेजमेंट, आया समझ। इसके बाद थर्ड क्या लिखा हुआ है? पर्सनल ऑब्जेक्टिव। अब मैम मैंने ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी सोच लिया कि सर्वाइवल, प्रॉफिट एंड ग्रोथ, मैंने सोसाइटी के बारे में भी सोच लिया, लेकिन भाई मेरा क्या, मेरे ऑर्गेनाइजेशन में जो एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं उनका क्या होगा, उनका कौन सोचेगा? तो उनके बारे में सोचने के लिए जो ऑब्जेक्टिव आता है बेटा, दैट इज़ पर्सनल ऑब्जेक्टिव। इनका क्या मतलब होता है? मैम क्या कर सकता हूँ मैं एम्प्लॉयज़ के लिए? तो बेटा किसी भी एम्प्लॉय की नीड्स को फुलफिल करना। मैम क्या मतलब नीड्स को फुलफिल करना? फेयर सैलरी पे करना, उसको रिकॉग्निशन देना, थोड़ी सी इज्जत देना, उसकी इंडिविजुअली ग्रोथ का भी ध्यान रखना। ऐसा नहीं कि अपना अपना काम निकलवाए जा रहे हैं, सामने वाले का ध्यान ही नहीं दे रहे, ठीक है। दूसरा सा उसको थोड़ा सा अप्रिशिएट कर दो, उसके बेसिक जो नीड्स है बेटा वो बिल्कुल फुलफिल होनी चाहिए। वो किस में आ जाएगा? पर्सनल ऑब्जेक्टिव में। तो आई होप कि आपको तीनों समझ में आ गए होंगे। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव जिसमें आएगा सर्वाइवल, प्रॉफिट एंड ग्रोथ। उसके बाद सोशल ऑब्जेक्टिव, सोशल ऑब्जेक्टिव में हम सोसाइटी के टुवर्ड्स अच्छा काम करेंगे, एंड देन लास्ट में पर्सनल ऑब्जेक्टिव कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में जो एम्प्लॉय, जो वर्कर्स काम कर रहे हैं, जिनकी वजह से हमारा ऑर्गेनाइजेशन है, हम उनके टुवर्ड्स भी अपने कुछ कर्तव्य को पूरा करें। क्लियर है ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मैनेजमेंट। इसके बाद ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मैनेजमेंट के बाद नेक्स्ट टॉपिक आ रहा है हमारा इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट। मैम क्या ज़रूरत है, क्यों फॉलो करना है मैनेजमेंट को, क्यों हम बिना मैनेजमेंट को ऑर्गेनाइजेशन चला लेंगे? क्या ही प्रॉब्लम है बेटा? फिर वही होगा, तुम बाथरूम में खाना पकाओगे और किचन में कपड़े धोओगे, ठीक है। देखो सबसे पहला क्या लिखा हुआ है, मजाक कर रही थी। सबसे पहला क्या लिखा हुआ है? अचीव्स ग्रुप गोल। बेटा बिना मैनेजमेंट के ग्रुप गोल्स को अचीव करना नामुमकिन है। जब तक आपका मैनेजमेंट अच्छा नहीं होगा तब तक आप ग्रुप गोल्स को कभी भी अचीव नहीं कर पाओगे, क्योंकि लोगों के एफर्ट्स को कभी कोऑर्डिनेट ही नहीं कर पाओगे। अगर मैनेजमेंट अच्छा नहीं हो तो एक एम्प्लॉय इधर लड़ेगा, दूसरा एम्प्लॉय उधर लड़ेगा, और मैनेजमेंट अच्छा नहीं हो तो एम्प्लॉय मिल भी जाए, ये भी बहुत बड़ी बात है, ठीक है। देखो क्या लिखा हुआ है? ब्रिंग एम्प्लॉयज टुगेदर टुवर्ड्स कॉमन ऑब्जेक्टिव। सारे ही जो एम्प्लॉयज हैं उनको साथ लेके आता है बेटा, उनके एफर्ट्स को कोऑर्डिनेट करता है और हमारे ओवरऑल गोल को अचीव करने में मैनेजमेंट हमारी मदद करता है। आया समझ। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखा हुआ है? इंक्रीजेस एफिशिएंसी। बेटा हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि मैनेजमेंट इज एन आर्ट ऑफ गेटिंग थिंग्स डन थ्रू अदर्स इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। मतलब कम से कम कॉस्ट में हम काम को कैसा पूरा कर सकते हैं? बाय द हेल्प ऑफ मैनेजमेंट। मतलब कि ये तो पक्का है कि जब तक मैनेजमेंट नहीं होगा तब तक हम कम से कम कॉस्ट में और कम से कम टाइम में तो काम को पूरा नहीं कर पाएंगे। वही लिखा हुआ है इंक्रीजेस एफिशिएंसी। मैनेजमेंट क्या करता है बेटा? एफिशिएंसी को बढ़ाता है, रिसोर्सेज के वेस्टेज को बचाता है। हम कम से कम रिसोर्सेज में ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट निकाल पाते हैं बाय द हेल्प ऑफ मैनेजमेंट। ऑप्टिमम यूज ऑफ रिसोर्सेज टू रिड्यूस कॉस्ट एंड इम्प्रूव प्रोडक्टिविटी। क्लियर है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या आ रहा है? क्रिएट्स डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन। डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन का क्या मतलब बेटा? देखो बिजनेस एनवायरनमेंट तो डायनेमिक है, ये तो हर पल पे बदल रहा होता है। क्यों? क्योंकि किस पे डिपेंड कर रहा होता है? इंसान पे डिपेंड कर रहा होता है। मैनेजमेंट भी इंसान पे डिपेंड करता है, तो इंसान तो हर पल बदलता है, यहाँ कुछ और वहाँ कुछ और। मैनेजमेंट हेल्प करता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को एक डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन बनाने में। मैम क्या मतलब डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन बनाने में? बेटा डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन का मतलब होता है कि जो भी रैपिड चेंजेस मार्केट में आता है, एक ऑर्गेनाइजेशन उन चेंजेस को जल्दी से क्या कर ले? अडेप्ट कर ले और अपने आप को बदल ले। आ रहा है समझ? जैसे कि आजकल लोग बहुत ज़्यादा क्या हो रहे हैं? हेल्थ कॉन्शियस हो रहे हैं। अब जो ऑर्गेनाइजेशन, जिन ऑर्गेनाइजेशंस में क्या था, मैनेजमेंट अच्छा था, उन्होंने इस चीज़ को ना जल्दी से ग्रैब कर लिया, उन्होंने फर्स्ट मूवर एडवांटेज ले लिया, जल्दी से क्या किया? अपने आप को चेंज किया और हेल्थ कॉन्शियसनेस की तरफ बढ़ा दिया। आ रहा है समझ? क्या है मतलब कि चेंजिंग एनवायरनमेंट के साथ अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन अच्छे से अपने आप को बदल पा रहा है बाय द टाइम, तो
क्या मतलब होता है कि वहाँ पे मैनेजमेंट अच्छा है। अगर मैनेजमेंट अच्छा नहीं है तो तुम्हें पता ही नहीं चलेगा, मार्केट में यहाँ पे बहुत सारे लोग आगे बढ़ चुके होंगे और उसके बाद तुम्हें याद आएगा कि कुछ चेंज हुआ है। तो मैनेजमेंट हेल्प करता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को डायनेमिक बनाने में, जिससे कि वो चेंजिंग एनवायरनमेंट के साथ एम्प्लॉयज़ भी और ऑर्गेनाइजेशन भी चेंजेस को क्या कर पाए, अडेप्ट कर पाए और उनके थ्रू उनके जैसे काम कर पाए। क्लियर है। इसके बाद हेल्प्स इन अचीविंग पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स। पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स का क्या मतलब है, वही ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एम्प्लॉइज। एम्प्लॉइज के ऑब्जेक्टिव्स को भी अचीव करने में कहीं ना कहीं कौन मदद करेगा, मैनेजमेंट ही मदद करेगा ना बेटा। अगर मैनेजमेंट अच्छा नहीं होगा तो ऑर्गेनाइजेशन अच्छा नहीं होगा, ऑर्गेनाइजेशन अच्छा नहीं होगा तो ऑर्गेनाइजेशन में प्रॉफिट्स नहीं होंगे, प्रॉफिट्स नहीं होंगे तो भाई एम्प्लॉय को क्या मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा। तो पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स को भी फुलफिल करने में हमारी मदद कौन करेगा, मैनेजमेंट करेगा। प्रोवाइड्स मोटिवेशन, लीडरशिप एंड ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज, डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी। सोसाइटी के डेवलपमेंट में भी बेटा मैनेजमेंट का अच्छा खासा हाथ होता है। अगर मैनेजमेंट अच्छा है, अगर हमारे देश का मैनेजमेंट अच्छा है तो हम लोग आगे बढ़ेंगे कि नहीं बढ़ेंगे। अगर हमारे देश का मैनेजमेंट ही खराब होगा, ऊपर से ही सारी चीज़ें खराब होगी तो हम क्या खाक आगे बढ़ेंगे, कुछ आगे नहीं बढ़ेंगे। तो सोसाइटी के डेवलपमेंट में भी मैनेजमेंट का एक अच्छा खासा हाथ होता है। देखो क्या लिखा हुआ है, प्रोवाइड्स गुड क्वालिटी प्रोडक्ट्स, जनरेट्स एम्प्लॉयमेंट एंड एंश्योर्स फेयर वेजेस। कैसे मैम, बेटा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करो, ठीक है, फेयर वेजेस पे करो, गुड क्वालिटी प्रोडक्ट दो, ऐसा नहीं कुछ भी चला रहे हो तुम। तो ये सारी चीज़ें किसके आ जाएंगी, टुवर्ड्स डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी। क्लियर है इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आ रहा है बेटा हमारा नेचर ऑफ मैनेजमेंट। बहुत अच्छे से समझना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। नेचर ऑफ मैनेजमेंट में हम मैनेजमेंट को कंपेयर करेंगे बेटा कि मैनेजमेंट क्या एक आर्ट है, क्या मैनेजमेंट एक साइंस है, या फिर मैनेजमेंट एक प्रोफेशन है। तो हम इन तीनों को अच्छे से पढ़ेंगे और फिर समझेंगे कि आखिर मैनेजमेंट है क्या। तो नेचर ऑफ मैनेजमेंट में हमें क्या क्या पढ़ना है, मैनेजमेंट एज एन आर्ट, मैनेजमेंट एज अ साइंस, एज मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन। देखो वन बाय वन समझते हैं। अब मैनेजमेंट एज आर्ट को समझने के लिए हमें सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि आर्ट क्या होता है, आर्ट के फीचर्स क्या होते हैं। क्योंकि हमें आर्ट पता होगा तभी तो हमें ये पता चलेगा कि मैनेजमेंट एक आर्ट है कि नहीं है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे फीचर्स ऑफ आर्ट। अब देखो फीचर्स ऑफ आर्ट में सबसे पहला पॉइंट आ रहा है एक्सिस्टेंस ऑफ थ्योरेटिकल नॉलेज। मैम क्या मतलब है बेटा, आर्ट क्या होता है, जहाँ पे थ्योरेटिकल नॉलेज की एक्सिस्टेंस होती है, बुक्स होती हैं, हर तरह की थ्योरेटिकल नॉलेज होती है, थ्योरीज यहाँ पे होती है। जैसे कि पेंटिंग एक आर्ट है लेकिन उसके लिए भी तो कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस है ना। सिंगिंग एक आर्ट है लेकिन उसके लिए भी थ्योरेटिकल नॉलेज है, उसके लिए भी हमें ज्ञान होना चाहिए तब हम गाना अच्छे से गा पाएंगे, हमें नॉलेज होनी चाहिए तब हम अच्छे से पेंटिंग कर पाएंगे। तो एक्सिस्टेंस ऑफ थ्योरेटिकल नॉलेज यहाँ पर आर्ट में है। उसके बाद क्या है, पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन। हाँ मैम थ्योरेटिकल नॉलेज की एक्सिस्टेंस तो है लेकिन बेटा इसके बाद भी पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन है। आप अपने हिसाब से चीज़ों को चेंज कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो। आप अपने हिसाब से चीज़ों को चेंज करो, मॉडिफाई करो एंड देन उनको यूज़ करो। तो क्या है, पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन है आर्ट में। ठीक है मैम। तीसरा फीचर क्या है, बेस्ड ऑन प्रैक्टिस एंड क्रिएटिविटी। किस पे बेस्ड है बेटा, प्रैक्टिस और क्रिएटिविटी पे। प्रैक्टिस पर भी बेस्ड है और अपने आप से अपनी क्रिएटिविटी का यूज़ करो। ऐसा तो नहीं है कि नहीं पेंटिंग का एक रूल निकाल दिया तो वही चलेगा, नहीं भाई सिंगिंग में एक रूल है तो वही चलेगा, नहीं है। आप क्रिएटिविटी यूज़ कर रहे हैं, खुद की आपका दिमाग लगा रहे हैं आप, और अपने हिसाब से नई नई चीज़ें क्या कर रहे हैं, इन्वेंट कर रहे हैं, नई नई चीज़ों को देख पा रहे हैं, नई नई चीज़ों के साथ काम कर पा रहे हैं। तो ये तीसरा फीचर भी मैनेजमेंट आर्ट का क्या कर रहा है, फुलफिल कर रहा है। तो हम कह सकते हैं कि मैनेजमेंट एक आर्ट है। तो कंक्लूजन क्या निकल के आएगा, मैनेजमेंट फुलफिल्स ऑल फीचर्स ऑफ आर्ट। इसलिए हम कह सकते हैं दस वी कैन से दैट मैनेजमेंट इज एन आर्ट। तो क्या समझे, क्या मैनेजमेंट एक आर्ट है? हाँ बेटा मैनेजमेंट एक आर्ट है। क्लियर है, समझ गए मैनेजमेंट एज एन आर्ट क्या है। कोई डाउट हो तो मुझे बताना, ठीक है। इसके बाद हमें क्या पढ़ना है, मैनेजमेंट एज आ साइंस। अब फिर से वही बात, साइंस क्या है पहले ये समझ लेते हैं, उसके बाद समझेंगे कि क्या मैनेजमेंट एक साइंस है। तो सबसे पहले साइंस के फीचर्स पढ़ने पड़ेंगे। साइंस के फीचर्स में सबसे पहला फीचर आ रहा है बेटा सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज। साइंस की खुद की सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज होती है। मैम क्या मतलब है बेटा, लॉ ऑफ ग्रेविटी एक बार बन गया अब क्या चेंज होगा, नहीं होगा। सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है, अपने रूल्स है, अपने प्रिंसिपल्स है, अपनी थ्योरीज है, अपनी बुक्स है। आए समझ के आए सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज। दूसरा क्या है, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप का क्या मतलब है बेटा, साइंस बताता है ये करोगे तो ये होगा,
अच्छा पढ़ोगे तो अच्छे से स्कोर करोगे, ठीक है। एप्पल को ऊपर से गिराओगे तो वो नीचे ही आके गिरेगा। साइंस हमें पता है। तो साइंस क्या बताती है? कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप बताती है कि ये करने से ये होगा। आए समझ दूसरा फीचर। तीसरा फीचर क्या लिखा है? यूनिवर्सल वैलिडिटी। मैम साइंस की यूनिवर्सल वैलिडिटी होती है बेटा, हर जगह चलती है और सेम चलती है। लॉ ऑफ ग्रेविटी दुनिया में कहीं भी चेंज नहीं है, जैसा है वैसा है। न्यूटन जी ने जैसा बना दिया है भाई वैसा ही है लॉ ऑफ ग्रेविटी। आप उसमें अपने हिसाब से कोई मॉडिफाई, कोई चेंजेस नहीं कर सकते। और ऐसा भी नहीं है कि इंडिया के अंदर माना जा रहा है, बाहर लोग नहीं मान रहे लॉ ऑफ ग्रेविटी को। क्यों नहीं मान रहे भाई? बाहर भी मान रहे हैं। सब में यूनिवर्सल एप्लीकेबिलिटी है साइंस की। तो तीनों फीचर समझ में आए साइंस के। अब देखते हैं क्या मैनेजमेंट फुलफिल कर रहा है इन तीनों फीचर्स की। अगर बात करें सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज की, तो हैज़ प्रिंसिपल्स एंड कॉन्सेप्ट्स लाइक एनी साइंस। हाँ भाई, बिल्कुल साइंस की तरह मैनेजमेंट के पास भी अपने खुद के कॉन्सेप्ट्स हैं, अपनी खुद की थ्योरीज हैं, अपनी खुद की बुक्स हैं। तो पहला फीचर तो फुलफिल मैनेजमेंट कर रहा है, ठीक है भाई। सेकंड देखते हैं। सेकंड में क्या बता रहा है? कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप्स। प्रिंसिपल शो रिलेशन बिटवीन एक्शंस एंड रिजल्ट्स। तो कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप कहीं ना कहीं मैनेजमेंट भी बताता है, प्रिंसिपल्स भी बताते हैं कि अगर आप ये करोगे तो ये होगा। लेकिन बेटा जनरल गाइडलाइंस है, रिजिड नहीं है कि ऐसा करोगे तो ऐसा ही होगा। साइंस में बोल देते हैं कि आप इसमें ये मिलाओगे, आई मीन टू से देट, वो केमिकल रिएक्शन वाले में बात करना चाह रही हूँ तुमसे, कि H2O में ब्ला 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 कुछ भी मिलाओगे तो ये होगा, ठीक है। लेकिन मैनेजमेंट में तो ऐसा नहीं है कि ये करोगे तो पक्का यही होगा। भाई डिपेंड करता है तुम्हारे ऑर्गेनाइजेशन में, तुम्हारे अप्लाई करने के तरीके में, उस हिसाब से डिपेंड करेगा। तो इसको फुलफिल कर रहा है बट नॉट लाइक दैट, पूरा फुलफिल तो नहीं कर रहा। तीसरा क्या है? यूनिवर्सल वैलिडिटी। मैम साइंस की तो यूनिवर्सल वैलिडिटी है। प्रिंसिपल्स आर एप्लीकेबल एवरीवेयर थ्रू विद फ्लेक्सिबिलिटी। भाई यूनिवर्सल वैलिडिटी तो मैनेजमेंट की भी है, अभी हम पढ़ के आए हैं कि यूनिवर्सल है, परवेसिव है मैनेजमेंट। लेकिन बेटा एग्जैक्ट नहीं है। प्रिंसिपल क्या है? जनरल गाइडलाइन है। मैनेजमेंट को अपने हिसाब से लोग अपनी क्रिएटिविटी लगा के, अपनी पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन लगा के क्या करते हैं? फॉलो करते हैं। तो बेटा यूनिवर्सल वैलिडिटी तो मैनेजमेंट की यहाँ पे नहीं है। एप्लीकेबल तो है लेकिन फ्लेक्सिबिलिटी के साथ एप्लीकेबल है भाई, ऐसा नहीं कि उठाया और लगा दिया। तो इसको तो फुलफिल मैनेजमेंट नहीं कर रहा। मतलब मैम इसको तो कर रहा है, इसको आधा आधा कर रहा है, एंड इसको तो बिल्कुल भी नहीं कर रहा। तो अब क्या बोले? क्या मैनेजमेंट साइंस है कि मैनेजमेंट साइंस नहीं है? बेटा मैनेजमेंट साइंस है लेकिन एग्जैक्ट साइंस नहीं है। मैनेजमेंट क्या है? एक सोशल साइंस की तरह एक्ट करता है। कंक्लूजन क्या है? मैनेजमेंट हैज फीचर्स ऑफ साइंस बट नॉट एज एग्जैक्ट एज नेचुरल साइंस। हाँ भाई, मैनेजमेंट के पास कुछ फीचर्स तो हैं साइंस जैसे, लेकिन एग्जैक्ट साइंस की तरह नहीं है जैसी नेचुरल साइंस होती है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि मैनेजमेंट इज नॉट एन एग्जैक्ट साइंस बल्कि इट इज एन सोशल साइंस। आया समझ क्या है मैनेजमेंट एज अ साइंस? तो आर्ट तो है, साइंस नहीं भाई, एग्जैक्ट साइंस तो अभी नहीं है। अब बात करते हैं क्या मैनेजमेंट एक प्रोफेशन है? तो मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन समझने के लिए फिर से वही बात, हमें सबसे पहले समझना पड़ेगा कि आखिर ये प्रोफेशन क्या है। प्रोफेशन वैसे तो हम सब जानते हैं लेकिन हम इनके फीचर्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहला फीचर क्या बोल रहा है बेटा? स्पेशलाइज्ड नॉलेज। किसी भी प्रोफेशन में स्पेशलाइज्ड नॉलेज होती है। प्रोफेशन क्या है समझते हो? सीए हो गया, सीएसए हो गए, सीएमए हो गए, डॉक्टर्स हो गए, लॉयर्स हो गए, एडवोकेट्स, आई मीन ये सारे क्या है? प्रोफेशंस है। ये सारी प्रोफेशनल बॉडी है। आ रहा है समझ? तो इनकी क्या है? एक स्पेशलाइज्ड नॉलेज है बेटा। डॉक्टर्स एक पढ़ाई के थ्रू ही बनते ना, ऐसे हर कोई डॉक्टर तो नहीं बन जाता, हर कोई सीए तो नहीं बन जाता। तो इनकी स्पेशलाइज्ड नॉलेज है। आए समझ? दूसरा क्या लिखा हुआ है? रेस्ट्रिक्टेड एंट्री। बेटा अभी मैंने एक वर्ड यूज़ किया था कि हर कोई डॉक्टर तो नहीं बन जाता, हर कोई सीए तो नहीं बन जाता। इसके लिए क्या करना पड़ता है भाई? अपनी पूरी प्रोसेस होती है इन लोगों की, एग्ज़ाम दो, ये करो, वो करो। तो कोई भी बॉडी जाके क्या डॉक्टर बन सकती है? आई मीन कोई भी इंसान जाके क्या डॉक्टर बन सकता है? नहीं बन सकता। रेस्ट्रिक्टेड एंट्री यहाँ पे होती है। आए समझ? थर्ड क्या लिखा हुआ है? कोड ऑफ कंडक्ट। कोड ऑफ कंडक्ट का मतलब होता है बेटा अ सेट ऑफ रूल्स। इन प्रोफेशन देयर आर अ सेट ऑफ रूल्स। प्रोफेशन में यहाँ पे कुछ सेट ऑफ रूल्स होते हैं जिनको प्रोफेशनल्स को फॉलो करना पड़ता है। मेडिसिन के, लॉ के कुछ सेट ऑफ रूल्स होंगे जिन्हें डॉक्टर्स को, एडवोकेट्स को फॉलो करना है। एनी हाउ कैसे भी करके आपको फॉलो करना है, आप उन्हें तोड़ नहीं सकते। आए समझ? कोड ऑफ कंडक्ट क्या है? अब मैम क्या मैनेजमेंट कोड ऑफ कंडक्ट, आई मीन मैनेजमेंट क्या इन तीनों फीचर्स को फुलफिल करते हैं? देखो देख लेते हैं भाई। सबसे पहला फीचर क्या लिखा हुआ है? स्पेशलाइज्ड नॉलेज। मैनेजर्स नीड नॉलेज ऑफ प्रिंसिपल्स एंड प्रैक्टिसेस। हाँ, स्पेशलाइज्ड नॉलेज तो है
मैनेजर्स को भी कहीं ना कहीं प्रिंसिपल्स की और प्रैक्टिसेस की नॉलेज की ज़रूरत होती है। जब तक उन्हें नॉलेज नहीं होगी तब तक वो कैसे काम करेंगे, नहीं कर पाएंगे। ठीक है, इसके बाद दूसरा क्या लिखा हुआ है, रेस्ट्रिक्टेड एंट्री। तो बेटा क्या रेस्ट्रिक्टेड एंट्री है मैनेजमेंट में? कभी खुद से सोचना है क्या? नहीं। बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस में मांगने लगे हैं आजकल एमबीए कि आपको मैनेजर होने के लिए एमबीए करना ज़रूरी है, लेकिन बेटा सब में रेस्ट्रिक्टेड एंट्री नहीं है आज भी। तो ये वाला सेकंड फीचर तो मैनेजमेंट अभी फुलफिल नहीं करना। देखो क्या लिखा हुआ है, अनलाइक ट्रू प्रोफेशंस एनीवन कैन बिकम अ मैनेजर विदाउट अ फॉर्मल लाइसेंस। बिना फॉर्मल लाइसेंस के अभी कोई भी मैनेजर बन सकता है भाई, ऐसा नहीं कि हमें कोई फॉर्मल लाइसेंस ही चाहिए मैनेजर बनने के लिए। तो ये वाला फीचर तो फुलफिल नहीं कर रहा प्रोफेशन का। थर्ड, कोड ऑफ कंडक्ट। एथिकल कोड्स एग्जिस्ट बट नॉट स्ट्रिक्टली एनफोर्स लाइक इन मेडिसिन और लो। हाँ भाई, एथिकल कोड्स हैं तो सही मैनेजमेंट में भी, लेकिन ऐसा नहीं कि नहीं फॉलो होनी ही चाहिए, नहीं तो तुम्हें फांसी पे चढ़ा देंगे। ठीक है, तो इसको भी हम क्या बोलेंगे कि कोड ऑफ कंडक्ट भी, ये वाला फीचर भी मैनेजमेंट फुलफिल नहीं कर पा रहा। ठीक है, कोड ऑफ कंडक्ट तुम्हें समझ में तो आ रहा है ना मैं क्या बोल रही हूँ। जैसे कि किसी डॉक्टर का कोड ऑफ कंडक्ट क्या होता है कि वो अपने पेशेंट को हेल्दी एडवाइस दे। ठीक है, अब तुम एज्यूम करो कि तुम डॉक्टर के पास जाओ और डॉक्टर पेशेंट से कहे कि तुम रोज़ उठ के सुबह जलेबी खाया करो। ठीक है, तो तुम्हें कैसे लगेगा? फनी लगेगा ना, हंसी आएगी ना। क्यों आएगी ऐसे? क्योंकि बेटा जो डॉक्टर्स होते हैं उनका कोड ऑफ कंडक्ट होता है कि वो अपने पेशेंट को हेल्दी एडवाइस दे, ना कि हलवाई वाली। समझ में आ रहा है? तो वो क्या करेंगे, हेल्दी एडवाइस देंगे। सैलेड लिया करें आप, फ्रूट्स लिया करें आप, सुबह से जूस लिया करें आप। कोई बोले सुबह सुबह उठ के डेली जलेबी खाया करो। अरे वाह डॉक्टर साहब आप बड़े सही हैं। समझ आया कोड ऑफ कंडक्ट क्या है? तो हम क्या बोलेंगे कि भाई प्रोफेशन की रेस्ट्रिक्टेड एंट्री को भी फॉलो नहीं कर रहा, कोड ऑफ कंडक्ट को भी मैनेजमेंट फुलफिल नहीं कर पा रहा। तो कंक्लूजन क्या निकल के आएगा कि मैनेजमेंट शोज सम फीचर्स ऑफ अ प्रोफेशन बट इज नॉट अ फुल फ्लेज्ड प्रोफेशन येट। हाँ, मैनेजमेंट कुछ फीचर्स तो शो करता है प्रोफेशन के, लेकिन अभी एक फुल फ्लेज्ड प्रोफेशन मैनेजमेंट नहीं है। आए समझ क्या है, मैनेजमेंट एज एन आर्ट, एज अ साइंस एंड एज अ प्रोफेशन। आई होप कि नेचर ऑफ मैनेजमेंट तुम लोगों को समझ में आ गया होगा। बेटा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अच्छे से समझ लेना। अगर नहीं आया है तो वापस से जाओ, वापस से वीडियो को वहाँ से स्टार्ट करो। फिर भी कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। क्लियर है? इसके बाद नेक्स्ट हमें क्या पढ़ना है, लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट। अब लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट का क्या मतलब है? मैनेजमेंट की लेवल भी होती है। हाँ बेटा, मैनेजमेंट की लेवल भी होती है। कौन कौन सी लेवल्स होती है? बेटा मैनेजमेंट की 3 लेवल्स हमें देखने को मिलती है, टॉप लेवल मैनेजमेंट, मिडिल लेवल मैनेजमेंट एंड लोअर, या फिर जिसे हम बोलते हैं सुपरवाइजरी लेवल मैनेजमेंट। मैम क्या मतलब है? बेटा किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में यहाँ पे मैनेजमेंट की 3 बॉडीज तुम्हें देखने को मिलेंगी। एक टॉप लेवल, मतलब कि सबसे ऊपर बैठे हुए लोग। ठीक है, ओनर्स, CEO, CFO, CMO, MD, ये सारे लोग जो होते हैं ये कहाँ होते हैं, टॉप मैनेजमेंट पर। ठीक है, उसके बाद मिडिल लेवल मैनेजमेंट पे आपको देखने को मिलेंगे कौन? मिडिल लेवल मैनेजमेंट पे आप लोग को देखने को मिलेंगे मैनेजर्स। ठीक है, जो बीच में काम कर रहे होते हैं। और लोअर लेवल मैनेजमेंट पे कौन काम कर रहे होते हैं? हमारे बेचारे सुपरवाइजर्स, जो कि डायरेक्टली किसके साथ लिंक करते हैं, वर्कर्स के साथ लिंक करते हैं। तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में आपको 3 बॉडी यहाँ पे देखने को मिलेगी, टॉप लेवल मैनेजमेंट, मिडिल लेवल मैनेजमेंट जो बीच में काम करेगा, एंड लोअर लेवल मैनेजमेंट जिसे हम सुपरवाइजरी लेवल मैनेजमेंट भी बोलते हैं। इनके फंक्शंस क्या है, एग्जाम में आ जाते हैं, तो फंक्शंस हम यहीं पर शॉर्ट में पढ़ लेते हैं। देखो बेटा, टॉप लेवल मैनेजमेंट का क्या काम होता है? पॉलिसी मेकिंग, ओवरऑल डायरेक्शन, एग्जाम्पल CEO या फिर MD। हमारे ऑर्गेनाइजेशन में जो भी पॉलिसीज बनेगी, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस, प्रोग्राम्स बनेंगे, वो कौन बनाएगा? मैनेजर बनाएगा? नहीं बेटा, कौन बनाएंगे? CEO बनाएंगे, MD बनाएंगे, ओनर्स बनाएंगे, वो लोग फिक्स करेंगे। ठीक है, तो टॉप लेवल मैनेजमेंट पर बैठे हुए लोगों का सबसे पहला फंक्शन कौन सा होता है कि पॉलिसी मेकिंग और ओवरऑल डायरेक्टिंग, कि ऑर्गेनाइजेशन में काम क्या होगा, किस तरीके से होगा, कैसे होगा, ये सारे डायरेक्ट कौन कर रहे होते हैं? टॉप लेवल मैनेजमेंट पर बैठे हुए लोग कर रहे होते हैं। तो फंक्शन समझ में आया? जो भी पॉलिसी मेकिंग होगी, प्रोग्राम्स होंगे, रूल्स होंगे, जो डिसिप्लिन क्या फॉलो होना है ऑर्गेनाइजेशन में, क्या फॉलो नहीं होना, ये सारी चीज़ें कौन तय करेगा? टॉप लेवल मैनेजमेंट पर बैठे हुए लोग तय करेंगे। उसके बाद मैम मिडिल लेवल मैनेजमेंट का क्या काम होता है? बेटा इम्प्लीमेंट्स पॉलिसीज। अब देखो, इन्होंने जो पॉलिसी बनाई उनको फॉलो करेंगे मिडिल लेवल मैनेजमेंट पर बैठे हुए लोग। कोऑर्डिनेट्स बिटवीन टॉप लेवल मैनेजमेंट एंड लोअर लेवल मैनेजमेंट, ये बेटा इन दोनों के बीच में
देखो दिख रहा है बीच में ही है ना, तो इन दोनों के बीच का क्या है, एक रास्ता है मिडिल लेवल मैनेजमेंट। मतलब ये जो पॉलिसी बनाएंगे ये इनको इम्प्लीमेंट भी करेंगे और ध्यान रखेंगे कि लोअर लेवल मैनेजमेंट भी इनको क्या करे, इम्प्लीमेंट करे, इनके ऊपर काम करे, इन्हें ध्यान से सुन, ठीक है। तो मैनेजमेंट मिडिल लेवल मैनेजमेंट का क्या काम है कि टॉप लेवल मैनेजमेंट में जो पॉलिसीज़ बनाई हैं उनको हम भी इम्प्लीमेंट करें और लोअर लेवल मैनेजमेंट से भी क्या कर पाएँ, इम्प्लीमेंट करवाएं। अब मैम लोअर लेवल मैनेजमेंट का क्या काम है, फिर इनको क्या कोई काम नहीं होता? नहीं बेटा, इनको भी होता है। डायरेक्टली ओवरसीज वर्कर्स, इनको क्या काम होता है कि ये डायरेक्टली फ्लोर पे वर्कर्स के साथ क्या कर रहे होते हैं, काम कर रहे होते हैं। अगर वर्कर को कोई भी दिक्कत आती है तो फीडबैक किसको देता है वर्कर? फीडबैक भाई लोअर लेवल मैनेजमेंट के लोगों को देता है। वर्कर को कोई प्रॉब्लम आएगी तो वर्कर किससे बोलेगा? लोअर लेवल मैनेजमेंट के लोगों से बोलेगा। आए समझ। दूसरा क्या है, मेंटेन्स क्वालिटी एंड डिसिप्लिन। जो भी प्रोडक्शन आप कर रहे हो उसकी क्वालिटी का ध्यान भी लोअर लेवल मैनेजमेंट ही रखेगा, और डिसिप्लिन मेंटेन हो रहा है ऑर्गेनाइजेशन में, इसका ध्यान भी कौन रखेंगे? लोअर लेवल मैनेजमेंट के लोग रखेंगे। तो आया समझ। लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट में 3 लेवल है, टॉप लेवल, मिडिल लेवल और लोअर या फिर सुपरवाइजरी लेवल मैनेजमेंट। आई होप समझ में आ गया होगा। इसके बाद बेटा हमें लास्ट एक टॉपिक हमारा बचा हुआ है बिल्कुल छोटू सा, जिसे हम बोलते हैं फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट। फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट में हमें यहाँ पे 5 फंक्शन मैनेजमेंट के देखने को मिलेंगे। ये पांचों ही 5 चैप्टर्स हैं बिजनेस स्टडीज़ में, चैप्टर नंबर 4, 5, 6, 7 एंड 8। तो इनको वहाँ भी हम डिटेल में पढ़ेंगे, अभी समझ लेते हैं। 5 फंक्शंस में कौन कौन आएगा? प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग। मैम क्या मतलब होता है इनका, 1 बाय 1 हम समझ लेते हैं। बेटा प्लानिंग का क्या मतलब होता है? डिसाइडिंग इन एडवांस व्हाट टू डू, हाउ टू डू, व्हेन एंड बाय whom टू डू। प्लानिंग क्या होता है? सबसे पहली बात ये दिमाग में रखना कि प्लानिंग में हम कुछ काम कर नहीं रहे होते, हम बस एक चेयर पे बैठ के अभी प्लान कर रहे होते हैं कि अरे ये काम कैसे होगा भाई, इस काम को कौन परफॉर्म करेगा भाई। तो प्लानिंग में क्या आएगा कि कोई भी काम कैसे होगा, कब होगा और किसके द्वारा होगा, कौन इस काम को करेगा। एडवांस में हम ये सोचते हैं व्हाट टू डू कि हमें क्या करना है, हाउ टू डू कैसे करना है, व्हेन टू डू कब करना है और कौन करेगा। आए समझ क्या है प्लानिंग। इसके बाद जब हम चीज़ों को प्लान कर लेंगे तो नेक्स्ट फंक्शन कौन सा आता है हमारा? ऑर्गेनाइजिंग। अब एक स्टेप आगे बढ़ेंगे। भाई प्लान तो हमने सब कुछ कर लिया कि हमें कैसे करना है, क्या करना है। अब क्या करेंगे? चीज़ों को ऑर्गेनाइज करेंगे उस प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए। ठीक है, बैठ के हमने सोच लिया, हमने सब कुछ फिक्स कर लिया, हाँ हमारी समझ आ गया हमें इस काम को ऐसे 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 परफॉर्म करना है। अब क्या करेंगे कि उस काम को परफॉर्म करने में जो भी रिसोर्सेस लगेंगे बेटा उनको अरेंज करेंगे। आए समझ। जैसे कि तुमने सोच लिया कि मुझे अब ये लास्ट के 3 महीने बचे हुए हैं, मुझे इन 3 महीनों में कैसे पढ़ाई करनी है मुझे पता चल गया। तो उन पढ़ाई को करने के लिए 3 महीने में बेटा तुम्हें कुछ रिसोर्सेज भी तो लगेंगे। मोबाइल फ़ोन हो सकता है, तुम्हारी बुक्स हो सकती है, तुम्हारे सैम्पल पेपर्स हो सकते हैं, तुम्हारे PYQs हो सकते हैं। तो जो भी रिसोर्सेज अब तुम्हें यहाँ पर लगेंगे, ऑर्गेनाइजिंग में तुम उन रिसोर्सेज को क्या करोगे? इकट्ठा करोगे। तो प्लानिंग को एग्जीक्यूट करने के लिए जो रिसोर्स लगेंगे उनको इकट्ठा करने को ही क्या बोला है? ऑर्गेनाइजिंग। इसके बाद नेक्स्ट क्या आ रहा है बेटा? स्टाफिंग। स्टाफिंग का क्या मतलब है कि हाँ मैम अब मैंने सब कुछ प्लान भी कर लिया है, प्लान के बाद मैंने चीज़ों को ऑर्गेनाइज भी कर लिया है, सारी चीज़ें सारे रिसोर्सेज मेरे पास इकट्ठे हो गए। अब मैं क्या करूँगा? स्टाफिंग। स्टाफिंग नाम से ही समझ आ रहा है बेटा, स्टाफ से रिलेटेड काम। अब मैं लोगों को, एम्प्लॉयज़ को हायर करूँगा जिससे कि वो इन रिसोर्सेज का यूज़ करके मेरे प्लान को एग्जीक्यूट कर पाएँ, भाई काम कर पाएँ, है ना। रिसोर्सेज अकेले ही सारे थोड़ी काम करेंगे, अब तो मैं लोग भी तो चाहिए उस काम को पूरा करने के लिए। तो थर्ड तुम्हारी स्टेप क्या होगी? थर्ड फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट क्या है बेटा? स्टाफिंग, रिक्रूटमेंट, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट ऑफ एम्प्लॉयज। लोगों को हायर करो, उनको ट्रेन करो और उनको डेवलप करो। डेवलपमेंट ऑफ एम्प्लॉयज। आया समझ क्या है स्टाफिंग? तो पहला क्या? प्लानिंग, सोचेंगे। दूसरा ऑर्गेनाइजिंग, रिसोर्स को इकट्ठा करेंगे। और तीसरा स्टाफिंग, अब हम लोगों को हायर करेंगे। अब मैम लोगों को भी हायर कर लिया, स्टाफिंग भी हो गई। इसके बाद क्या करेंगे बेटा? इसके बाद करेंगे हम डायरेक्टिंग, मतलब कि अब जो लोग काम कर रहे होंगे हम उनको डायरेक्ट करेंगे, हम उनको ओवरसी करेंगे, हम उन्हें बताएंगे कि किस काम को तुम्हें किस तरीके से पूरा करना है। तो वो क्या है? डायरेक्टिंग। क्या लिखा हुआ है? सुपरविजन, मोटिवेशन, लीडरशिप एंड कम्युनिकेशन। डायरेक्टिंग में हमें 4 चीज़ें देखने को मिलती है। सुपरविजन का क्या मतलब कि हम लोगों को ऑर्डर्स देंगे कि तुम्हें इस काम को इस तरीके से पूरा करना है। मोटिवेट करेंगे, ठीक है, मोटिवेशन के साथ काम करवाएंगे। ऐसा नहीं कि एकदम ऐसे खड़े हैं बिल्कुल ये करो नहीं तो अभी बताता हूँ मैं, ऐसे कोई एम्प्लॉय काम नहीं करेगा। तो क्या करोगे?
सुपरविज़न, सुपरवाइज करोगे, मोटिवेट करोगे एम्प्लॉयज़ को जिससे कि वो अच्छा काम कर पाए। उसके बाद लीडरशिप, लीड करोगे उनको, और कम्युनिकेशन मतलब बातचीत करना, कम्युनिकेट करना। आए समझ क्या है? डायरेक्टिंग। और लास्ट में इसके बाद आता है हमारा कंट्रोलिंग। कंट्रोलिंग का क्या मतलब है बेटा, कि अब जो काम चल रहा है आप देखोगे यहाँ पे कि मैंने जैसा प्लान किया था क्या ये काम वैसा ही चल रहा है, और अगर नहीं चल रहा तो जो भी प्रॉब्लम है उसको आप शॉर्ट आउट करोगे, दैट इज कंट्रोलिंग। देखो क्या लिखा हुआ है, मेजरिंग एक्चुअल परफॉर्मेंस विद सेट स्टैंडर्ड्स एंड टेकिंग करेक्टिव एक्शन। जो स्टैंडर्ड्स आपने सेट किए थे, जो आपने प्लान किया था, क्या सब कुछ वैसा ही हो रहा है, और अगर नहीं हो रहा तो टेकिंग करेक्टिव एक्शन। भाई देखो कैसे ठीक होगा, कहाँ पे गलत हो रहा है तो उसको ठीक करना, दैट इज कंट्रोलिंग। आए समझ? इसके बाद हमारा चैप्टर यहाँ पे हो गया है समाप्त। वेरी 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 कॉन्ग्रेचुलेशंस टू यू ऑल। यहाँ पे हमने हमारा नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट पूरा ही कर दिया है समाप्त विद इन 30 मिनट्स। और ऐसे ही हम सारे चैप्टर्स को विद इन 30 मिनट्स इस सीरीज़ में क्या करेंगे, पूरा ही कंप्लीट करेंगे। वन शॉट सीरीज़ के बाद भी तुम लोगों के लिए बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें आएंगी, तो बस अच्छे से पढ़ो। बहुत ही शानदार एग्जाम्पल्स के साथ, बढ़िया एग्जाम्पल्स के साथ मैं कोशिश कर रही हूँ कि आप लोगों को समझा पाऊँ, एंड आई होप कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। थोड़ा सा मुझे भी सपोर्ट करो एंड बढ़िया तरीके से पढ़ते रहो। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए कीप स्माइलिंग, कीप ग्रोइंग एंड कीप ग्लोइंग। थैंक यू फॉर वॉचिंग, टाटा, बाय बाय।